दोस्तों, मेरा नाम डॉक्टर अतीक है और मेरे यूट्यूब चैनल पे आप लोग का स्वागत है। सूखी खांसी, बलगमी खांसी। अभी दिसंबर और जनवरी फरवरी ये 3 महीने में ऐसा होता है कि सर्दी की वजह से खांसी मुसलसल रहती है। आप बहुत सारी खांसी का सिरप पी चुके हैं, मेडिसिन ले चुके हैं, सर्दी तो आराम हो गई लेकिन खांसी जाने का नाम नहीं ले रही है। ऐसी सूरत में होम्योपैथिक में एक सिरप आता है अल्फा कॉफ। अल्फा कॉफ जैसे कि आपको फ़ोटो में दिखा रहा हूँ, आपको 5-5 ml दिन में 3 से 4 बार इस्तेमाल करना है। लेकिन याद रखिए कि इसके इस्तेमाल के बाद आपको पानी बिल्कुल नहीं पीना है, कम से कम 15 मिनट तक। आप 1 हफ्ता 10 दिन इस्तेमाल करिए, धीरे धीरे आपकी ये खांसी मुकम्मल तौर से ख़त्म हो जाएगी।